नमस्कार दोस्तों। आज हम जिस टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं वो है स्टेट बर्ड ऑफ इंडिया। स्टेट बर्ड ऑफ इंडिया जो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, किसी न किसी एग्ज़ाम में इधर से क्वेश्चन देखने को मिलता है। तो आप मेरे जो यूट्यूब चैनल है उसको लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट जो स्टेट है वो है आंध्र प्रदेश। इसका स्टेट बर्ड है इंडियन रोलर। और सेकंड जो स्टेट है वो है अरुणाचल प्रदेश। इसका जो स्टेट बर्ड है वो है ग्रेट हॉर्नबिल। ये बहुत इंपॉर्टेंट को याद रखनी है, जो याद रखना पड़ेगा। ऐसे आपको लर्न नहीं होगा, लेकिन 2-3 बार आप रिवाइज करोगे तो हो जाएगा। उसके बाद आ गया नाइन्थ हिमाचल प्रदेश, उसका वेस्टर्न ट्रैगोपैन। उसके बाद 10th आ गया झारखंड, जिसका है कोयल। उसके बाद 11th आ गया कर्नाटका, जिसका है इंडियन रोलर। थोड़ा डिफ़िकल्ट तो है पर याद करना पड़ेगा। उसके बाद केरला, जिसका है ग्रेट हॉर्नबिल। उसके बाद आ गया मध्य प्रदेश, जिसका है पैराडाइज फ्लाई कैचर। उसके बाद आ गया आपका महाराष्ट्र, जिसका है ग्रीन इंपीरियल पिजन। उसके बाद आ गया मणिपुर, जिसका है ह्यूम फीजेंट। उसके बाद आ गया मेघालय, जिसका है हिल माइना। उसके बाद आपका आ गया मिज़ोरम, जिसका है ह्यूम पीसेंट। उसके बाद आ गया नागालैंड, जिसका है ब्लिथ ट्रैगोपैन। उसके बाद आ गया उड़ीसा, जिसका है पीकॉक। उसके बाद आ गया आपका पंजाब, जिसका है नॉर्थन गोशावक। उसके बाद राजस्थान, जिसका है इंडियन बस्टर्ड। उसके बाद है सिक्किम, जिसका है ब्लड फिसेंट। उसके बाद है तमिलनाडु, जिसका है एमरैल्ड डोव। उसके बाद है तेलंगाना, जिसका है इंडियन रोलर। उसके बाद है त्रिपुरा, जिसका है ग्रीन इंपीरियल पिजन। उसके बाद है उत्तराखंड, जिसका है हिमालयन मोनल। उसके बाद है उत्तर प्रदेश, जिसका है सैरूस क्रेन। उसके बाद है वेस्ट बंगाल, जिसका है वाइट थ्रोटेड किंगफिशर। तो ये जो स्टेट हैं इनका हो गया, सभी हो गए बर्ड जो हैं स्टेट बर्ड। ये आपको याद ही करने पड़ेंगे रिवाइज करके। ऐसे आपको एक बार नहीं होगा, लेकिन बार बार रिवाइज करोगे तो हो जाएगा। किसी न किसी में आप एग्ज़ाम कोई भी दोगे, उसमें कोई ना कोई जो पूछते ही पूछते हैं। उसके बाद हम स्टार्ट करते हैं यूनियन टेरिटरी का। उसके बाद आ गया अंडमान एंड निकोबार आइलैंड का अंडमान वुड पिजन। उसके बाद चंडीगढ़ का इंडियन ग्रे हॉर्नबिल। उसके बाद आ गया लक्षद्वीप का सूटी टर्न। उसके बाद पुडुचेरी का एशियन कोल। जम्मू एंड कश्मीर ब्लैक नेक्ड क्रेन, नहीं, ब्लैक नेक्ड क्रेन जम्मू कश्मीर का पहले था जब ये स्टेट थी। अब जो यूटी बन गया तो उसका चेंज हो गया। अब इसका है खालिज पीसेंट। स्वेलिंग में थोड़ी गलती होगी तो देख लेना, खालिज पीसेंट। उसके बाद लद्दाख का है ब्लैक नेकेड क्रेन। उसके बाद गवर्नमेंट ऑफ एनसीटी ऑफ दिल्ली का है हाउस पैरो। तो ये थी वीडियो स्टेट बर्ड्स ऑफ इंडिया के बारे में। तो अगर आप इसको रिवाइज करेंगे तो आपको याद हो जाएगा। बहुत ही अच्छी वीडियो है ये। धन्यवाद।